हमारे पास एक इंडियाटेक कंपनी का टावर होम थिएटर आया है। इसका ये बेस काम नहीं कर रहा है और आज हम इसको रिपेयर करेंगे। इसको स्टेप बाय स्टेप रिपेयर करेंगे। ये देखिए, मैं इसको मैं लगाता हूँ। मैं लगाया और जैसे ऑन किया तो ये देखिए ऑन उसका है। और ये देखिए इसका ये इसका बेस काम नहीं कर रहा है। ये काम नहीं कर रहा है। और हम इसको खोल देते हैं। इसके मैं सारे पेंस खोल देता हूँ और इसको फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। ये देखिए, ये है इसका बोर्ड। हम देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो जैसे ही मैंने इसके खोल कर देखा तो यहाँ पर मुझे इसकी ये एक आईसी फटी हुई मिली। ये देखिए, मैं आपको जूम करके ये देखिए, ये वाले आईसी तो बेस के लिए जो आईसी लगी है 2030 आईसी, ये फट चुकी है। ये देखिए, फट चुकी है। तो हम इस आईसी को रिप्लेस करके देखेंगे कि हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। तो मैं इस आईसी को सेंड कर देता हूँ, फिर बाद में मिलते हैं। इस आईसी का मैंने आपको वीडियो बनाकर दिखाऊंगा। इसमें 2030 आईसी और दूसरी आईसी को कैसे निकाला जाता है और कैसे दूसरी आईसी लगाई जाती है। तो मैं इस आईसी को लगा और फिर बाद में मिलता हूँ। ये मैंने यहाँ से पुरानी आईसी को निकाल दिया है। ये मैंने फिनिश खोल कर ये पुरानी वाली आईसी को निकाल दिया है यहाँ से। और अब मैं नई दूसरी आईसी को यहाँ पर लगाऊंगा। यहाँ पर दूसरी आईसी 2030 आईसी को यहाँ पर लगाऊंगा। ये देखिए है दूसरी 2030 आईसी, TDA 2030 आईसी। ये देख सकते हैं इसका नंबर। मैं इसको यहाँ पर इसको पहले यहाँ से स्क्रू कस के यहाँ पर जैसे थे वैसे लगा देंगे। आपको यहाँ पर आईसी को TDA 2030 आईसी को ओरिजिनल आईसी लगानी है। ओरिजिनल आईसी की पहचान ये तांबे से बनी होती है, मजबूत होती है। और इसको किसी पर अगर हम इसको गैस कर देखेंगे तो तांबे की जैसे चमकता दिखाई देगा। तो आपको ओरिजिनल आईसी लगानी, नहीं तो ये बार बार फूंक जाएगी। गैस कर देखेंगे तो यहाँ से खराब हो जाएगी। ये देखिए, ये ओरिजिनल आईसी है और इसको मैं यहाँ पर लगा लूँगा आईसी के पहचान। और अपने तो मैं इसको यहाँ पर लगा देता हूँ और आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको पहले डाल देना और यहाँ पर स्क्रू कस लेना। पहले सोल्डरिंग नहीं करनी है, नहीं तो ये बाद में दिक्कत करेगा। कि देखिए, यहाँ पर स्क्रू कस देना, नहीं तो बाद में दिक्कत करेगी। तो मैं जल्दी से पेंच कस देता हूँ। मैंने इसके पेंच को कस दिया है। इसको टाइटली कस देना है, जितना कि टाइट हो सके। और बाद में हमारे को यहाँ पर सोल्डरिंग करनी है। ये देखिए,
यहाँ पर आईसी जली तब इसके प्रिंट फट गई। इनको ट्रैक करके यहाँ पर पेस्ट लगाकर इस पर अच्छे से सोल्डरिंग कर देनी है सारे प्रिंट पर। जल्दी से सोल्डरिंग कर लेता हूँ यहाँ पर सारे पिनों पर। और यहाँ पर एक ट्रैक जो कट चुका है उसको भी जोड़ दूँगा जम्पर वायर की मदद से। सोल्डरिंग अच्छे से पिनों पर करनी है ताकि कोई शॉर्ट सर्किट प्रॉब्लम ना आए। इसलिए अच्छे से इस पर सोल्डरिंग कर देनी है। और बाद में आप चाहे तो इसे थिनर या पेट्रोल से इसकी सफाई कर सकते हैं। मैं तो एक बार इसको टेस्ट कर लूँगा। ये देखिए मैंने यहाँ से जंपर वायर की मदद से इसके ट्रैक को जोड़ दिया है। अब हम इसकी टेस्टिंग करेंगे कि ये ठीक हो चुका है। हम इसको ऑन करके देखते हैं। मैं इसको ऑन करता हूँ। ये ऑन किया, ये ऑन हो चुका है। और ये देखिए ये बेस भी काम कर रही है। इसको मैं ब्लूटूथ जोड़ आपको सॉन्ग को लेकर के दिखाता हूँ। तो अब मैं इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट करता हूँ और आपको एक सॉन्ग प्ले करके ये देखिए दोस्तों मैं इसको लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय से।